रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूल करीम जैसे हम पहले अर्ज़ कर चुके कि हमारा मतलब इन बातों के करने का YouTube पर आने का ख़ाली मक़सद ये नहीं था कि हम बातें करते रहें मैं कुछ चीज़ें याद करूं पढूं और आकर आपको बता दूं मकसद हमारा ये है कि हमारी ज़िंदगी में किस तरह तब्दीली आए हमारी ज़िंदगी किस तरह दीन वाली ज़िंदगी बन जाए ना जिस तरह हमारा अल्लाह पर ईमान है उसके रसूल सलाम पर ईमान है किस तरह अल्लाह के रसूल अलैहि वसल्लम के साथियों ने जो सहबा कराम रज़ी अल्लाह तन मजमाइन कहलाते हैं किस तरह आप सल्ला वल् से इतनी मोहब्बत की और क्यों की क्या वजह थी कि आप से आपके साथ ही इतने जानसार थे आप पर ईमान लाने के बाद वो किसी बात की परवाह नहीं करते थे गालिबन उमर रज़ी अल्लाह तनों के बारे में मशहूर है कि जब आप किसी मुल्क में जाते थे उन्हें दीन किताबत देते थे और तो पहले लिख देते थे कि मैं उन लोगों को अपने साथ ला रहा हूँ जो मौत से इस तरह मोहब्बत करते हैं जिस तरह आप ज़िंदगी से मुहबत करते थे अल्लाह पर यानि अल्लाह के दीन के लिए जान दे देना उन लोगों को इतना पसंद था जितना मुझे और आपको अपनी ज़िंदगी पसंद है ना ईमान लाने के बाद किस कदर उनके ईमान मजबूत हो गए साहबा कहा करते थे कि ईमान के बाद हमें ज़िन्द हमें जन्नत और दो जन्नत जो है सामने नज़र आती है यानि उनका ईमान इतना स्ट्रांग था उतन उनका ईमान ना और इसीलिए अल्लाह ने उनके ईमान को देखकर कुरान में क़्यामत तक हम पढ़ेंगे कि अल्लाह उनसे राज़ी हो गया काश मेरा रब हमें भी वो अमल करने की तोफ़ी आमीन आधुनी सहाबा के एक या दो किस्सा मैं आपको सुनाता हूँ मकसद यही है कि किस्से सुनकर फिर मैं और आप इस बात पर गौर करें कि हमारी जिंदगी में भी किसी तरह यही बातें आ जाएं हम भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसी तरह मोहब्बत करने वाले बन जाएं उदेबिया का वाक़ा है सलादेबिया के बारे में हम सब ने सुना हुआ है कुफ़ार मुश्किन आ रहे थे रसोल्ला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके साथ ही जो है बैठे हुए थे वहाँ पर कुफ़ार आ रहे थे जा रहे थे बातें हो रही थी कुरैश का एक शख्स जब वापस गया तो उसने कहा था कि ए कुरैश इन लोगों को उनके हाल पे छोड़ दो इन लोगों से तुम लोग लड़ नहीं सकते यकीन करो मैंने ईरान के बादशाह का भी दरबार देखा है रोम के बादशाह का भी दरबार देखा है मगर इन लोगों की हालत तो बिल्कुल ही अजीब है मैंने ऐसे जानिसार किसी भी शख्स के लोग नहीं देखे किसी बादशाह के लोग नहीं देखे किसी अमीर के लोग नहीं देखे जैसे मोहम्मद अलैहि वसल्लम के साथी हैं मैंने देखा कि जब वो वजू कर रहे थे तो उनके साथी उस पानी का एक टपका भी ज़मीन पर नहीं गिरने देते दे दे थे अल्लाह अकबर। अंदाज़ा लगाइए क्या मोहब्बत होगी उन सहाबा की उस रसूल सलाम से ना उसने कहा कि उस पानी का एक कतरा जमीन पर नहीं गिरने देते अपने हाथों पर ले लेते हैं और अपने जिसम पर उसको अपने हाथों को मल कर फेरना बहुत बड़ी सादत समझते हैं अल्लाह पर कि उसने देखा कि जब रसूल अलैहि वसल्लम वजू कर रहे थे तो सहाबा इतनी मकदार में वहाँ पर जमा थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पानी नीचे नहीं गिर पाता था वो अपने हाथों पर लेकर अपने चेहरों पर मलना बहुत बड़ी साधन समझते थे कहा ऐसे लोगों से किस तरह लड़ पाओगे तुम तो? और मैंने देखा कि अगर इस दौरान आपका कोई बाल भी नीचे गिरा है डाड़ी का गिरकर तो फौरन उठाकर अपने पास महफूज कर लेते थे क्या मोहब्बत थी क्या मोहब्बत की मेराज थी इसलिए कि उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का आखिरी रसूल माना अल्लाह का रसूल माना ये माना कि आप पर वही उतरती है ये माना कि आप जो कुरान सुना रहे हो ये अल्लाह का कलाम है तब उनका ईमान इतना रासिक हो गया कि उन्होंने कहा कि ये शख्सत जिस पर जब्राइल वही लेकर आते हैं इसकी तो हर हर अदा पर कुर्बान हो जाना ये असल इबादत है अल्लाह की रजा है हालांकि वही नबी सलाम मेरे और आपके भी रसूल हैं उन्हीं पर हम ईमान लाए हैं ला उसी अल्लाह पर हम ईमान लाए हैं ला उसी किताब पर हम ईमान लाए हैं ला मगर हमारी क्या हालत है क्यों ऐसा है कि हमारे दिलों में वो असर पैदा नहीं हो सकता क्या बात है उसी कुरान को हम पढ़ते हैं उसी रसूल अल्लात की सीरत पाक को हम पढ़ते हैं हदीसें हमारे सामने आती हैं वो हम पर असर क्यों नहीं कर सकती इसी से सेबिया के वाक़े से एक सहाबी जो बाद में ही मान उन्होंने अपना वाक बताया इन साहबी का ये हाल था कि ये जब भी उस जमाने में जो भी बार बार होते होंगे उनसे जब बाल बनवाने जाते थे तो कह देते थे कि इस हिस्से पर ये जो हिस्सा नजर आ रहा है यहाँ के बाल नहीं काटना बाकी मेरे सब बाल काट दिया करो अपना जब भी जाते हो ऐसा ही करते थे तो ये बाल बहुत बढ़ने लग गए लाजमी जो बाल आप तरशवाएँगे नहीं ये उनकी जवानी से लेकर और अधेड़पन और बुढ़ापे तक की बात होगी ये बात बहुत बड़े हो बड़े हो गए थे कभी बाद में किसी साहबी ने पूछा दोस्तों ने यारों ने पूछा कि क्या बात है भाई जब भी आप बार बार के यहाँ जाते हो ये बात नहीं कर पाते तो उन्होंने बताया वहा खाना कहा कि हुदेबिया के हुदेबिया के ज़माने में हम छोटे छोटे जवान जवान लड़के थे जब वफद आ रहे हैं हमें मालूम हुआ कोई शख्स मोहम्मद है अपने साथियों के साथ आया हुआ है और हरम मक्का वाले उन्हें नहीं घुसने दे रहे तो हमें भी एक मज़ाक सा लग गया हम भी आने जाने लगे साहब उनके साथ आ रहे हैं वापस जा रहे हैं मैं मेरे ख्याल बारह चौदह सोलह बारह चौदह साल का लड़का था लड़कों का एक ग्रुप होता हम उनके साथ आते वापस चले जाते वापस आते जब ये वाक़ा हो गया और मोहम्मद और उसके साथी जाने लगे वापस तो हम लड़कों का ग्रुप भी काफ़ी दूर तक उनके साथ गया एक जगह वो रुके और साहबान को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अज़ान के लिए कहा और उसने अल्लाह पर अल्लाहक पर जिस लहन और तर्ज के साथ जो बिलाल रजी अल्लाह तु अजान देते होंगे जब वो अज़ान दे रहे थे तो मैंने इसी तरह हम लड़के भी उसकी नकल उतारने लगे आ आ, आ, आ कहकर हम वो लफ्ज़ नहीं कह रहे थे मगर उनकी नकल उतार रहे थे अजान जब ख़त्म हो गई तो अल्लाह के रसूल सल्लासम ने अपने चंद जवान जो साबित है उनका इन्हें भाग कर जाओ और इन्हें पकड़ लाओ जब वो हमारे पीछे भागे तो हम भी भागे दूसरे दोस्त तो भाग गए मगर उ, मुझे पकड़ लिया उन्होंने ना और मुझे पकड़कर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ले आए मेरा दिल उस वक्त उस शख्स की नफ़रत से भरा हुआ था उसने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल फ़रमाया कि मैं उसे देख रहा था मेरे दिल में बहुत नफ़रत थी बहुत बुरा मुझे महसूस हो रहा था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि भाई वही कापी वही करो ना आप जो उतार रहे थे जैसे कापी आ आ करके दिखाओ मैं खामोश रहा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी सहाबी को कहा कि दोबारा वो अज़ान दो जब उन्होंने अजान देने लगी अल्लाह वक्त पर तो ये सहाबी कहने लगे मैं लड़का था अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना सीधा हाथ मेरे यहाँ पर रखा सर पर और मुझे कहा कि जिस तरह ये कह रहा है इस तरह ही तुम कहो ना मेरी नफरत और बढ़ गई जब उन्होंने अपना हाथ मेरे सर पर रखा ना मुझे एक दफा कहा दो दफा कहा फिर उनके कहने से मैंने कहना शुरू कर दिया जिस, जिस जिस तरह वो कहते थे मैं भी कहता जा रहा था जब अजान खत्म हुई तो जिस शख्स से अजान होने जब उन्होंने कहा था कि अजान कहो मैं इंतहाई नफरत करता था अचानक मुझे ऐसा महसूस हुआ कि मैं इस शख्स से दुनिया में सबसे ज्यादा मोहब्बत करता हूँ इस वाके में यह मालूम नहीं कि वो उसी वक्त ही मान ले आए या बाद में ही मान लाए बहरहाल सारी जिंदगी उन्होंने उस जगह के बाल नहीं कटवाए जिस जगह रसूल अल्लाह वसल्लम का दस्ते मुबारक उसके सर पर रुका हुआ था जिसके सर पर टीका था जिन बालों पर आप वसल्लम का हाथ आ गया था आपने उस जगह के बाल कटवाना सारी उम्र पसंद नहीं किया कि यहाँ पर वो मुबारक हाथ जो अल्लाह के रसूल का है जिससे अल्लाह कलाम करता है जिस पर इब्राही जिस पर जब्राहील आसमाम जब्राहिल वही लेकर आते हैं आपके सामने बैठते हैं उस उस हाथ बहुत मुबारक जहाँ पर रखा गया सारी उम्र में उस जगह के बाल नहीं कर पाऊँगा अंदाज़ा लगा लीजिए ये ये मोहब्बत थी उनकी ना ये उनका ईमान था ये उनके ईमान की इंतहा थी उनका इतना सच्चा ईमान था ये ये शख्स जो है यह अल्लाह के रसूल है और इन पर ईमान ला कर ही उनमें वो जज्बा पैदा हुआ कि उन्हें दुनिया की कोई कवकत नहीं हरा सकी क्या हम ऐसा सोच सकते हैं कोई ऐसा अमल छोड़ लें मैं और आप जो सुन रहे हैं सोच लें कोई छोटे से छोटा ऐसा अमल जो अल्लाह के रसूल सलाम ने किया है मेरी और आपकी जिंदगी में भी आ जाए हमारी ज़िंदगी भी काश उसी तरह मनम्बर हो जाए उसका कोई हिस्सा ही आ जाए हमारी ज़िंदगी में जितना नेक और साले और पाकिज़ा और इंतहाई आला दर्जे का ईमान उन साहब कराम रजी अल्लाह तन मजमाइन के दिलों में पैदा हो गया था काश मैं और आप भी इसी तरह अपने रसूल सलाम से मोहब्बत करने बन जाएं और कोई ना कोई एक हदीस का छोटा सा टुकड़ा उसके अमल को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें व मालना अलबलाख व आखिर व तवाना अन्य रब्बिल आलमीन